दोस्तों ये बंदा सुबह को उठकर आता है। अभी दोस्तों ये बंदा अपने गार्डन की ओर देखता है तो एक फैंटा की कैन रखी होती है। जिसके बाद ये बंदा भागता हुआ आता है और कैन में लात मार देता है। जिसके बाद इस बंदे के पैर में काफी चोट लग जाती है। और उसके बाद ये बंदा जैसी कैन को उठाकर देखता है उसके अंदर तो एक पाइप गड़ा हुआ जो कि इस लड़की ने अपना बदला लेने के लिए करा। उसके बाद ये बंदा जैसी रोड पर चलता हुआ आ रहा होता है तो एक और फैंटा की कैन दिखती है जिसको देखकर ये सोचने लगता है कि मैं इसमें फिर से लात मारूंगा तो मेरे चोट लग जाएगी। उसके बाद ये बंदा अपने हाथों से फैंटा की कैन को उठा लेता है। दोस्तों असली मजा तो अब आने वाला है, जिसको देखने से पहले अगर आप भी आईफोन से ज्यादा अपने मम्मी पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दे। कोई कसम नहीं है, लिखना आता है तो कमेंट में आई लव मॉम डैड। उसके बाद दोस्तों ये बंदा जैसी फैंटा की कैन को उठाता है तो इसके हाथों में चिपक जाती है। इस लड़की ने कैन पर सुपर ग्लू लगा दिया था।